द्वारका नगरी में भगवान श्री कृष्ण का राज्य था। उनके भक्तों की कोई कमी नहीं थी, परंतु एक भक्त था निर्मलदास। वह कृष्ण प्रेम में इतना लीन था कि हर क्षण श्री कृष्ण का ध्यान करता। उसकी भक्ति इतनी प्रबल थी कि वह अपने आराध्य से सीधा संवाद कर सकता था। एक दिन द्वारका में एक महायज्ञ का आयोजन किया गया। वहां देश विदेश से ऋषि मुनि और विद्वान पधारे। श्री कृष्ण के राज्य में समर्पित भक्तों की परीक्षा लेने हेतु एक रहस्यमयी संत आए। उन्होंने कहा, इस सभा में सबसे बड़ा भक्त कौन है? सभी ने स्वयं को श्रेष्ठ बताने की चेष्टा की, परंतु श्रीकृष्ण ने मुस्कुराते हुए निर्मलदास का नाम लिया। सभा में आश्चर्य का वातावरण छा गया, क्योंकि निर्मलदास कोई धनी या विद्वान नहीं था, बस एक साधारण सा चरवाहा था। रहस्यमयी संत ने परीक्षा के लिए एक युक्ति निकाली। उन्होंने श्रीकृष्ण के हाथ में एक जल से भरा पात्र दिया और कहा, यदि यह जल की एक बूंद भी गिरे तो तुम्हें अपने श्रेष्ठ भक्त का नाम बदलना होगा। श्रीकृष्ण पात्र लेकर चलने लगे। सभी की दृष्टि उन्हीं पर थी। जब वे वापस लौटे तो जल की एक बूंद भी नहीं गिरी। संत ने मुस्कुराते हुए पूछा, हे गोविंद, जब आप पात्र लेकर चल रहे थे तब आपने अपने सबसे प्रिय भक्त निर्मलदास का कितनी बार स्मरण किया? श्रीकृष्ण थोड़े चकित हुए और बोले, मैं जल गिरने न पाए इसी पर ध्यान केंद्रित किए रहा। तब संत ने निर्मलदास को बुलाया और कहा, अब तुम्हें जल से भरा ये पात्र लेकर चलना होगा। निर्मलदास ने कृष्ण का नाम लेते हुए चलना शुरू किया। जब वह लौट कर आया तो संत ने वही प्रश्न दोहराया, तुमने पात्र में जल गिरने से बचाने के साथ साथ कितनी बार श्रीकृष्ण का स्मरण किया? निर्मलदास ने हंसते हुए कहा, महाराज, मेरे हर श्वास में केवल श्रीकृष्ण हैं। जब मैंने पात्र उठाया तब भी उनका स्मरण किया, और जब मैं चल रहा था तब भी मैं केवल कृष्ण कृष्ण ही जप रहा था। संत ने श्रीकृष्ण की ओर देखा और बोले, हे माधव, यही सच्ची भक्ति है, जब सांस भी बिना कृष्ण नाम के न चले। निर्मलदास ही आपका सच्चा भक्त है। श्रीकृष्ण मुस्कुराए और अपने प्रिय भक्त को गले लगा लिया। द्वारका में जय जयकार गूंज उठी। इस कहानी का रहस्य यही है कि भक्ति केवल कर्मों में नहीं, बल्कि मन, हृदय और आत्मा में भी होनी चाहिए। जब प्रेम इतना प्रबल हो जाए कि सांसों के साथ भगवान का नाम सहज ही निकलने लगे, तब ही वह भक्ति सिद्ध होती है। जय श्री कृष्ण।